इंजीनियर्स ने फिजिक्स के इस छोटे से कॉन्सेप्ट के आधार पर ही कोएक्सियल ट्विन रोटर हेलीकॉप्टर बनाया। आप इसे इस सिंपल डेमोन्स्ट्रेशन से बड़े आसानी से समझ सकते हो। जब इस व्हील को घुमाया जाता है तो बिल्कुल सामने की तरफ एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन होती है जो इस व्हील को गिरने नहीं देता, और इस व्हील को अनकंट्रोल्ड घुमाने का काम टॉर्क करता है जिसकी डायरेक्शन एक्सिस ऑफ रोटेशन के परपेंडिकुलर होती है। और यही टॉर्क इफेक्ट हेलीकॉप्टर की स्टेबिलिटी में बहुत बड़ी प्रॉब्लम था। लेकिन जब दो रोटर को एक दूसरे की उल्टी डायरेक्शन में घुमाकर छोड़ा गया तो ये बहुत स्टेबल था, क्योंकि अलग अलग डायरेक्शन में टॉर्क लगने की वजह से कुल टॉर्क का इफेक्ट खत्म हो गया। और इस सिद्धांत का प्रयोग करके इंजीनियर्स ने बहुत स्टेबल और हाई लिफ्ट वाले कोएक्सियल रोटर हेलीकॉप्टर का निर्माण किया।